एक दिन बहुत ज्यादा गर्मी थी। किसान पसीने से तर हो गया। उसने बाल्टी भर पानी से नहाया, लेकिन गर्मी कम नहीं हुई। गुस्से में वह अपने खेत की तरफ गया, जहां एक तोता पेड़ पर बैठा। किसान ने कहा, तू तो रोज गाना गाता है, कुछ काम भी कर। तोता डर गया और बोला, ओ किसान भाई, मैं मदद करता हूं। तोता उड़कर आसमान में गया और बादलों को बुला लाया। उसने जादुई गीत गाया, बरसो रे बादल। तुरंत आसमान में काले बादल छा गए और जोरदार बारिश होने लगी। खेत ठंडे हो गए, हवा ठंडी बहने लगी। किसान खुशी से नाचने लगा और ठंडे पानी में नहाने लगा। तोता नीचे बैठा मुस्कुराया, लेकिन फिर रोने लगा। अब कोई मुझे लाइक नहीं करता। क्या